मोहम्मद तौहीद कोई आपसे बात करना चाहता है। रब कहे मोहम्मद तौहीद कोई आपसे बात करना चाहता है। उसको बाखुश मोहम्मद तौहीद कोई आपसे बात करना चाहता है। में मोहब्बत होगी। मोहम्मद तौहीद कोई आपसे बात करना चाहता है। बस इसी बात से घर में मेरे रहमत मोहम्मद तौहीद कोई आपसे बात करना चाहता है। की बढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी।